अस्सलामुअलैकुम। आज हमारे पास एक स्पीकर आया, ब्लूटूथ स्पीकर है। इसकी ना चार्जिंग जैक ना चार्जिंग बेस है जो वो टूट गई है अंदर से, ठीक है ना। हमने इसका चार्जिंग जैक लगाना है और ये चेक करना है ये चलता है कि नहीं चलता, किस वजह से ये नहीं चल रहा, ठीक है ना। हमने इसे खोल के चेक करना है। यहाँ पे सारे पेच लगे हैं, पहले वो खोल लेने हैं। सारे पेच खोल लिए इसके। ये देखिए, ये हमने इसको ओपन कर लिया है, खोल लिया। लीजिए, इसको हमने बाहर निकाल दिया। यहाँ पे इस जगह पे चार्जिंग जैक लगा होता है जो कि यहाँ पे मौजूद नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे हम चार्जिंग वाली पेन लगाएंगे और इसे चला के चेक करेंगे। पहले ये चार्जिंग बेस जहाँ पे लगानी ना उस जगह को पहले हम नीट एंड क्लीन करेंगे। तो जी ये हमने चार्जिंग जैक लगाना, ठीक है ना। ऐसे ऊपर रखा इसको, फोन आ गया कितने कच्छा खतरे डाली पेन गर्म हो जाती है। चिमटी ना पड़ ले। मौला हसन इमाम दा सदका फाद कुतुब दे नाम दा सदका मौला हसन इमाम दा सदका फाद कुतुब दे नाम दा सदका साबर पीर निजाम दा सदका मेरे दी काल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन काल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन काल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन इश्क दी बाजी हर ना जावा बाबा किधरे मर ना जावा इश्क दी बाजी हर ना इधर उठ ले आना। बिच गवाने मैं डूब चली बिच गवाने मैं डूब चली मैनू हार संभाल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन काल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन काल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन रोज करा फरियाद या बाबा दे दे मिठी मुराद या बाबा रोज करा फरियाद या बाबा दे दे मिठी मुराद या बाबा तेरे दर ते लेके आवा तेरे दर ते लेके आवा चकरा वाले थाल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन काल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन काल नसीब मेरे लिख बाबा बाकी टेंशन काल नसीब मेरे लिख बाबा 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 सिर्फ एक ठीक तो बैटरी रख दे मोटरसाइकिल हमारे दो स्पीकर नहीं। हमारे दूसरे स्पीकर हैं। ये हमने चार्जिंग जैक लगाया, इसे हम एक बार चला के चेक करते हैं चलता है कि नहीं चलता। अच्छा चला चुका। फ्लैश लाइट ऑन। ये देखिए हमारा ये चार्जिंग जैक लग गया है, पिन काम कर गई है, ठीक है ना। ये अच्छे से सही तरीके से लग गया है, ओके हो गया है। चलिए अब हम इसे बंद करते हैं, ठीक है ना। डेड बैंड चार्ज लगाना इसको अच्छे से मजबूत कर देना ताकि ये उखड़े ना। चलिए अब हम इसको बंद करते हैं।
ये आइडिया दो तीन नाता है तो करा जाग चला नहीं चेक या ये देखें आप इसको ਆਜੋ ਜਗਾ ਆਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਇਹ जा जाओ ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਦਾ ਸੱਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੂੰ ਛੋਟਿਆਂ ਨੇ ਮਾਰ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਪੱਦ ਕੱਢ ਦਾਂਗੇ ਛੋਟਾ ਕਿਹੜੀ ਕਰਾਈ ਇਹਨੇ ਨਹੀਂ ਅਸਵਾਨਾ ਕਰ ਵੇਖਾਂ ਹਾਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਲੀਲਾ ਕਿੰਨਾ ਕੋ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਿ 100 ਬਿਨਾ ਘੱਟ ਦੇ ਰਿਹਾ ਯਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਦੋ आओ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ सही ਤੂੰ ਦੱਸ ਕੀ ਨਾਂ ਤੇਰਾ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ इम्तियाज ਮਤਿਆ ਮਤਿਆ ਕਿੱਥੇ बदरी से ਹੈ बदरी से ਤੇ ਤੂੰ ਜਾ ਜਰਾ ਮੈਂ कौन ਤੇ ਭਰਾ ਕੀ ਨਾਂ ਤੇ ਛੋਟਾ ਹੈ छेजा ये इसको हमने बंद कर दिया इसकी ये स्क्रीन लगा देते हैं जो पेज खोलने के लिए इसके ये सारे पेज लगाते हैं इधर नहीं मुंडिया नाल मैं रल के चारदा ही नहीं कोई हूं तो मैं छच रहे वो उदन ते गए हैं जिदन गए नहीं कवार नूं तू ही कोल ही है उदन ते उन्होंने बनाए ने अपने फोन ते मैं तो नहीं बनाए कर हां की करना नहीं उन जिन्होंने अपने फोन ते बनाई नाल सारे हैं फिर नाल साडी नहीं होनी आदे मेरे को कितों आनी मैं सो कराया देना तुम चंगा भला पता है मैं तो मांगना पे हाँ हाँ बोल आहो किन्ने नोट लगे ने भाई अच्छा सही है सही ਉਹ ਹੁੰਦੇ जैन जैना तो नहीं बोलदा वो तो इंज बनांदा है ਨਹੀਂ ਉਹ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦਾ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਉੱਥੇ ਗਏ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਹਸਨ ਚੌਧਰੀ ਆਹੋ। 2 ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈਆਂ ਦੋਵੇਂ ਫਾਰ ਕਿਤੇ ਗਈਆਂ वो सुबह बनाने में ये लीजिए ये हमारा बंद हो गया स्पीकर ठीक है ना अब हम इसको लगा के चेक करते हैं ये लाइट ऑन हो गई है चार्जिंग की ये चार्जिंग की लाइट ऑन हो गई है ये चार्ज होना शुरू हो गया अब हम इसको चला के चेक करते हैं प्ले करते हैं आवाज़ भी आ रही है और ये देखिए सारे सिग्नल ऑन हो गए हैं सारी लाइट्स ऑन हो गई हैं ये चार्ज भी है कुछ